फिर हम लोग का पास है गया यम्मा किराक्स। तो अभी खुल दे फटाफट से, हम लोग खुलेंगे इसका हेड बोलो मतलब धुआं मारता है व्हाट स्मोक। तो फटाफट से हम लोग खुलेंगे और भेजेंगे मेरा आदमी को किसानगंज लेद में। कहीं लेद का काम है वो तो करना ही पड़ेगा। बहुत दिन बाद आई सब गाड़ी, बहुत दिन बाद, करीब 4-5 साल पहले गाड़ी का काम किए थे, 2-3 गाड़ी का आ जाया। हम लोग का एरिया में ये सब गाड़ी आई है नहीं। पहले हम लोग काम करते थे 10 साल 15 साल पहले, अभी आई है नहीं सब गाड़ी। तो आया तो हेड ब्लॉक का काम करेंगे। अभी कौन सा पिस्टन मिलेगा मुझे मालूम नहीं, कई गाड़ी आई नहीं हम लोग के एरिया में। शायद बॉयज का मिलेगा, नहीं तो सीएम का मिलेगा, कोई भी कंपनी का पिस्टन मिलेगा लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। भाल पिस्टन पेरिंग किट लगेगा, वही सब टाइप माल मिलेगा या नहीं मुझे मालूम नहीं है। नहीं तो हम लोग को जाना पड़ेगा पुण्या सिलीगुड़ी। तो देखते हैं, अगर हो सकता है किसान मिल गया तो अच्छा बात है। तो चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों जरूर शेयर करें। तो थोड़ा सा स्टार्ट करके दिखाते हैं। ओह मेरा बासंती अभी स्टार्ट होगा, ठीक है ना। ओ स्टार्ट हो गया, एकदम स्टार्ट हो गया भाई। सुबह बनना शुरू। हाँ अच्छा है गाड़ी भाई, ये धुआं मारता है देखो, अच्छा है, उतना खराब भी नहीं है, बहुत अच्छा है। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं, फिर सेटिंग करेंगे, उस टाइम हम लोग वीडियो बनाएंगे। तो फटाफट से हम खुलते हैं, खुलने के बाद मेरा चेला को भेज देते हैं किसानगंज। देखो फंसे फंसे धुआं मारता है, बंद होगा क्या, बहुत धुआं मारता है भाई। तो फटाफट से खुलते, वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। यम्मा किराक्स। हाँ देखो आजा, अभी बंद हो जाएगा, तेल खत्म है ना, बंद हो जाएगा। सीट का 2 10 नंबर बल दोनों टूटा हुआ है, क्या करेंगे हम लोग रस्सी से बांध देंगे, ठीक है ना। तो फटाफट से खुलते।